राजवी जी आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। राजवी जी प्यार है आपसे, इसमें कोई शक नहीं। राजवी जी प्यार है आपसे, इसमें कोई शक नहीं। हमारे सिवा आपको कोई और देखे ये किसी का हक नहीं। आई लव यू राजवी जी, आई मिस यू। राजवी जी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।